बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की रेसिपी है दिलपसंद चिकन कढ़ाई। दिलपसंद चिकन कढ़ाई बनाने के लिए जो अज्जा दरकार हैं उसमें सबसे पहले 500 ग्राम चिकन लिया है, 2 दरमियाने प्याज लिए हैं जिनको फाइन चॉप किया है, 1 कप दही का है, इसको अच्छी तरह से बीट कर लिया है, 1 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट है, 1 टीस्पून सब्ज़ मिर्चों का पेस्ट है, 2 टेबलस्पून फ्रेश क्रीम का है। मैं इसमें मक्खन इस्तेमाल कर रही हूँ, आप इसमें देसी घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 1/4 कप ये चाहिए। दूध का लिया है 1/4 कप। अब मैं आपको इसके स्पाइसेस दिखा देती हूँ। 1/2 टीस्पून गरम मसाला पाउडर, 1 टीस्पून कसूरी मेथी, ये दोनों चीज़ें लास्ट में डलेंगी इसमें। 1/2 टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च का लेंगे, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून जीरा पाउडर, 1 टीस्पून नमक, 2 टेबलस्पून इसमें जाएंगे कोकोनट पाउडर के, 4 से 6 साबुत सब्ज़ मिर्चें, 8 से 10 कश्मीरी जो गोल मिर्च होती है साबुत, ये लेंगे। इंग्रेडिएंट्स हमारे कंप्लीट हो गए हैं। अब इसकी कुकिंग शुरू करते हैं। मीडियम फ्लेम के ऊपर अपनी कढ़ाई रखी है, मक्खन इसमें डाल दिया है। इसमें सबसे पहले शामिल करेंगे ये प्याज और इसको हल्का सुनहरा फ्राई कर लेंगे। प्याज की रंगत तब्दील हो गई। अब इसमें शामिल कर देंगे ये लहसुन अदरक का पेस्ट, हल्का सा सौते करेंगे और उसके बाद इसमें चिकन ऐड करेंगे। अब इस चिकन को इतनी देर तक कुक करेंगे इसमें कि इसकी रंगत तब्दील हो जाए और ये तकरीबन सेमी टेंडर हो जाए। चिकन अच्छी तरह से फ्राई हो गया। अब इसमें शामिल कर देंगे ये साबुत मिर्चें, सब्ज़ और सुरख दोनों, अब इसमें ऐड कर देना ये दही, और दही ऐड करने के बाद इसमें तेज़ी के साथ चम्मच चलाएंगे ताकि गरम इसमें डालने की वजह से दही फटे ना। अब इसको कवर करके छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए ताकि चिकन अच्छा टेंडर हो जाए और दही का पानी खुश्क हो जाए। ये देखिए दही का पानी इसमें से खुश्क हो चुका है, चिकन भी ऑलमोस्ट टेंडर हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे ये सब्ज़ मिर्चों का पेस्ट और साथ ही ये सारे मसाले भी शामिल कर देंगे और इसको 1-2 मिनट अच्छी तरह से भून लेंगे। ये क्रीम इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर देंगे। क्रीम मिक्स करने के बाद आखिर में इसमें शामिल कर देंगे ये दूध और इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। सबसे लास्ट इसमें शामिल कर देंगे ये गरम मसाला पाउडर और कसूरी मेथी। एक दफ़ा इसको मिक्स कर देंगे। इसको कवर करके सिमर करेंगे 3-4 मिनट के लिए। 5 मिनट हो चुके हैं तकरीबन। दिलपसंद चिकन कढ़ाई रेडी हो गई है। फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसको डिश आउट कर लेते हैं। दिलपसंद चिकन कढ़ाई को डिश आउट कर लिया है। अब ये रेडी टू सर्व है।